तो फ्रेंड मेरे पास ये आया हुआ सैमसंग का J2PRO है और इसका जो है चार्जिंग काम नहीं कर रहा। ये मॉडल आप देख सकते हैं SMJ 210 है। तो ये J2PRO करके हुआ, ठीक है। और इसका जो देख रहे हैं टच भी डैमेज है और यहाँ पे भी डैमेज है। तो इसे हम केयरफुली खोलेंगे और ध्यान से खोलेंगे ताकि ये मेरा और भी डैमेज ना हो जाए, ठीक है। तो हम इसे हल्का